वेलकम बैक टू अर चैनल गुड ट्रक रिपेयरिंग वर्कशॉप। दोस्तों अशोक लेलैंड है और स्पेशल मतलब सीतापुर से आए हैं और गाड़ी बिल्कुल नई है दोस्तों। ये देखिए 10 टन इसमें माल लोड है और ये जो मालिक साहब हैं, ड्राइवर साहब हैं, मतलब ये टायरों से बहुत ज़्यादा परेशान है और 4 महीने की गाड़ी है दोस्तों। मतलब कंपनी वाले, मतलब ये कंपनी वालों के पास लेके गए और इन्होंने टायर वगैरह आगे पीछे करवाया। अभी आपको टायर दिखाता हूँ, आगे देखना। अभी मतलब ये देखिए आप, ये एक छोड़ के गुड्डी ये भी दबाया है, देखो। हाँ जी हाँ जी, वाली बिल्कुल बिल्कुल। ये तो ना जी, ये चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है टायरों में। ये टायर खा रहे, कुछ हवा इसमें कम हो गई, हवा कम होगी तो है 45 कर दे। हाँ, हवा बहुत ज़्यादा डाउन है, 100 पाउंड हवा है इनमें। और ये देखिए, बताओ 4 महीने में टायर की गुड्डी देखिए आप, बताओ गुड्डी कैसे टूट गई। नया टायर है जेके का। और ये देखिए आप, इन्होंने अगले वाले टायर दोनों का जोड़ा बना के, पीछे ये थोड़े से सही हैं लेकिन वो परले वाले वो गलत खा रखे हैं। तो सारी वीडियो में